हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल सी मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपको भी Facebook के अंदर इस तरीके से एक प्रॉब्लम आ रहा है, दिस रील हैज नो साउंड करके एक प्रॉब्लम आ रहा है, यानी दोस्तों Facebook के अंदर अगर आप कोई भी वीडियो देखने जाते हो आपको किसी का भी पोस्ट शो नहीं हो रहा है दोस्तों, उसका साउंड नहीं, आवाज नहीं आ रहा है, तो उस तरीके से आपको प्रॉब्लम दिखा रहा है। दिस रील हैज नो साउंड एंड नीचे आपको बता रहा है ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स चेंज और अदर इश्यूज। तो दोस्तों अगर आपको भी ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है तो वीडियो को फुल वॉच करना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करोगे यानी सॉल्व करोगे, एंड स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बता रहा है दिस रील हैज नो साउंड। ये जो रील है इसका दोस्तों अभी साउंड नहीं है, ये आपको बता रहा है। नीचे आपको बता रहा है ऑडियो में बिकम, देख पा रही हो, ये बता रहा है ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल है। इसका जो ऑडियो है वो अभी अनअवेलेबल है बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज, यानी कि इसका जो और म्यूजिक का जो राइट है वो अभी चेंज हो चुका है, नहीं तो दोस्तों कोई अदर कारण के लिए। लेकिन बहुत लोगों का दोस्तों यहाँ पर फेसबुक के अंदर वीडियो का दोस्तों म्यूजिक सुनाई नहीं दे रहा है, जैसे उसका दोस्तों जो साउंड होता है, आवाज होता है, वो नहीं आ रहा है। यहाँ पर देखो इस वीडियो का है, इस वीडियो का मुझे आवाज आ रहा है 100%, बहुत लोगों का दोस्तों नहीं आ रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको 100% तरीका दूंगा। फर्स्ट आप क्या कर लीजिएगा दोस्तों, कमेंट में ये बताना है कि ये प्रॉब्लम आपको भी आ रहा है या नहीं, ये आप बताइएगा। ये वाला अगर आपको प्रॉब्लम भी आ रहा है तो आप कमेंट में बता दीजिएगा, एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ 100% सॉल्यूशन। फर्स्ट आपको फेसबुक से बाहर आने के बाद आपको दोस्तों मोबाइल का जो सेटिंग एप्लीकेशन है इसको ओपन कर लेना होगा। इस तरीके से सेटिंग ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको एक जगह दोस्तों एक ऑप्शन मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, एप्स या ऐप मैनेजमेंट करके ऑप्शन है, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद आपका मोबाइल पर जितने भी ऐप है सभी ऐप यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। देख लेना होगा दोस्तों फेसबुक कहाँ पर है, इस फेसबुक का ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद इसका स्टोरेज में क्लिक करके फेसबुक का आपको क्लियर कैच कर लेना होगा। क्लियर कैच करने के बाद यहाँ से बैक कर लीजिएगा, और आप चाहो तो अगर आपको फेसबुक का पासवर्ड पता है तो क्लियर डेटा भी कर सकते हो, पासवर्ड नहीं पता है तो मत कीजिएगा। उसके बाद इसका फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। फोर्स स्टॉप करने के बाद बैक कर लीजिएगा, इस तरह से बैक कर लेना। बैक करने का दोस्तों आपको जो दूसरा नंबर काम करना पड़ेगा, आपको अपने मोबाइल फोन पर प्ले स्टोर एप्लीकेशन दिख जाएगा, गूगल प्ले स्टोर, इसको ओपन कर लेना होगा। ओपन कर लेने के बाद सिंपल यहाँ पर आपको सर्च बार में अगर सर्च कर लेना होगा फेसबुक, इस तरह से सर्च कर लीजिए फेसबुक। अगर आपको दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन आ जाएगा, अगर आपको अपडेट आए तो फेसबुक को पहले आप अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट आए तो अपडेट कर लीजिएगा, उसके बाद दोस्तों बैक कर लीजिएगा। फिर यहाँ से बैक करने के बाद आपको क्या करना होगा, फेसबुक ओपन कर लेना होगा। और ओपन जैसे ही कर लोगे दोस्तों आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, मैं आपको बोल रहा हूँ। अगर आपको फिर भी रह जाता है, मान के चलो प्रॉब्लम रह जाता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर आपको प्रॉब्लम रह जाता है तो आप कुछ टाइम वेट कीजिए, क्योंकि दोस्तों कभी कभी नेटवर्क इशू के कारण ये प्रॉब्लम आ जाता है। तो आप अपने मोबाइल डाटा को ऑन ऑफ कर लीजिएगा, एंड अगर आपका प्रॉब्लम रह जाता है तो कुछ टाइम वेट कीजिए, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं सॉल्व होता है तो और एक काम कर सकते हो, प्ले स्टोर में आ जाना, सिंपल आने का इंस्टाग्राम को ऊपर यानी फेसबुक के ऊपर क्लिक करके सर्च करके नीचे आ जाना, मिल जाएगा ऐप सपोर्ट, इसका ऊपर क्लिक कर लेना होगा। उसका इसका ईमेल में क्लिक करके यहाँ पर आपको जीमेल सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे इसका ईमेल में क्लिक जीमेल सेलेक्ट करोगे, यहाँ पर आपको सब्जेक्ट में लिख देना, मैं आपको जो बता रहा हूँ यहाँ पर आप लिख दीजिएगा इसका साउंड प्रॉब्लम, इस तरह से लिए साउंड प्रॉब्लम। इसका सब्जेक्ट में साउंड प्रॉब्लम लिखने के बाद यहाँ पर कंपोज ईमेल में लिखना होगा फेसबुक वीडियो और साउंड वीडियो नो, इस तरह से नो साउंड प्रॉब्लम, फेसबुक वीडियो नो साउंड प्रॉब्लम, हाउ टू फिक्स, इस तरह से हाउ टू फिक्स देकर आप सेंड में क्लिक कर दोगे तो ये फेसबुक टीम के पास चला जाएगा, एंड दोस्तों ये प्रॉब्लम आपका बहुत जल्द सही कर देगा, एंड ये सॉल्व भी जल्दी हो जाएगा। एंड वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।